अगर आपके एसी से भी फरफराहट की आवाज़ आ रही है और हवा रुक रुक के आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को आपको कैसे सॉल्व करना है इस वीडियो में बताने वाला हूं। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो इस एसी में भी हमारा यही प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले इसके फ्रंट कवर को हम लोग ओपन करते हैं और आप देख सकते हैं इसका दोनों एयर फिल्टर काफ़ी ज़्यादा गंदा है, एकदम ब्लॉक हुआ पड़ा है। तो दोनों फिल्टर को हम लोग सबसे पहले निकाल लेंगे। तो इसका दोनों फिल्टर हमने निकाल लिया है और आप देख सकते हैं इसका जो साउंड प्रॉब्लम था, जो फरफराहट की आवाज़ थी, अब ये ख़त्म हो चुका है। अब ये साउंड नहीं कर रहा है। इसका रीज़न यही था दोस्तों, इसका दोनों एयर फिल्टर गंदा था, जिसकी वजह से एसी ऊपर के साइड से हवा खींच नहीं पा रहा था और इस कारण से ये साउंड कर रहा था। अब इसका फिल्टर को हमने क्लीन करके लगा दिया है और ये साउंड प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका है। तो अगर आपके एसी से भी ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आप फिल्टर को क्लीन करके लगा दें, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा 100%।